رحم الله من قرأ سورة الفاتحة بسم الله الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الخلائق أجمعين حبيبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد مصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المظلومين ولعنت الله على أعدائهم وقتلتهم ومنكر فضائلهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم صلوات بر محمد اللهم صل على محمد برادران ایمانی روز شہادت بنت رسول حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا تین جمادی الثانی سن 11 ہجری رسول کی ایک لوتی بیٹی کی یوم شہادت ہے اور یہ مجلس اس دن منعقد ہوئی ہے جو دن یوم شہادت کے نام سے جانا جاتا ہے۔ سیدہ کے فضائل کے حوالے سے اور وہ نام جو قرآنی نام ہے، بہت سارے القاب ہیں فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے، اس میں ایک لقب کوثر بھی ہے۔ القاب بہت ہیں، صدیقہ، طاہرہ، معصومہ، ممتحنہ، مظلومہ، لیکن قرآن مجید نے جو نام دیا ہے سیدہ کو وہ نام کوثر ہے۔ کوثر آپ کا قرآنی نام کوثر ہے، سورہ انا قرآن مجید کا سب سے چھوٹا سب سے مختصر سورہ، تین آیتوں پر مشتمل سورہ ہے، لیکن تین آیتوں پر مشتمل یہ سورہ عظمتوں کے اعتبار سے اتنا عظیم ہے کہ جب زمانے جاہلیت میں طریقہ یہ ہوا کرتا تھا، بس ذرا سی تمہیدی گفتگو اس کے بعد میں فضائل بیان کروں گا سیدہ کے، زمانے جاہلیت میں ہوتا یہ تھا کہ عرب کو اپنے اوپر بڑا ناز تھا کہ ہم عرب ہیں، دوسرے عجم ہیں، ذہنیت ان کی یہ تھی کہ ہم بڑے ہیں اور جتنے بھی عرب کے علاوہ وہ سب کیا ہیں، عجم ہیں۔ عجم کے معنی گونگا ہوتا ہے۔ ہر سال ایک موقع پر ایک میلہ لگتا تھا، جیسے آج کل ہندوستان میں کمبھ کا میلہ لگتا ہے، ویسے ہی بڑا میلہ، سالانہ میلہ ہوتا تھا عربوں کا، اور اس میں پورے عرب سے بڑے شاعر آتے تھے اور ان کے شعر لکھے جاتے تھے، اور جو سب سے بہترین شاعر ہوتا تھا اس کا شعر ہوتا تھا خانہ کعبہ کی دیوار پر آویزہ کر دیا جاتا تھا اگلے برس تک کے لیے کہ اب سب سے بہترین شعر یہ ہے، اس سے بہترین شعر کوئی نہیں ہے۔ یہ زمانے جاہلیت کی بات ہے، لیکن جب قرآن مجید نازل ہوا، قرآن نے تحدی دی، چیلنج دیا،
कि अगर तुम्हें ये शक हो कि ये कलाम इलाही नहीं है तो तुम इसकी आयतों का जवाब ले आओ। तो अजीजों याद है आपको कौन सी आयत थी जिसे खाने काबा की जदार पे लटकाया गया था और उसका कोई जवाब ना ला सका? वो सूरह इन्ना आतैना कल कौसर था जिसका कोई जवाब ना ला सका। जब कौसर का जवाब ना ला सके तो सैयदा का जवाब कहां से लाओ? सलावत बोले पर मोहम्मद और उन्होंने लिखा इन तीनों आयतों के नीचे के लैसा बिहाज़ा कलाम अल-बशर, ये किसी बशर का कलाम नहीं है, किसी बशर का कलाम नहीं है। अजीजों कौसर के बारे में कहा गया किसी बशर का कलाम नहीं है। और ये भी हकीकत है कि नूर सैयदा फातिमतु ज़हरा हज़रत अली 75 पाक 14 मासूमीन के अनवार ताहिरा मुंतकिल होते रहे, ज़ारत वारसा में आप पढ़ते हैं अशद अन्नका कुन तरूरन फिल असलाब शामखा वल अरहाम मुतहरा, हम गवाही देते हैं कि आप बुलंद सुलबों और पाकीज़ा रहमों में मुंतकिल होते रहे। लेकिन सैयदा की ज़ारत में कहीं नहीं है, इसलिए कि यह सैयदा की तहारत का और उस बुतूल होने की अजमत का निशान है कि अल्लाह ने बसियत पाकीज़ा रहम और पाकीज़ा सुल्ब के भी इस नूर को सुलबों में मुंतकिल नहीं किया। सबके नूर मुंतकिल हुए लेकिन फातिमा का नूर सुलबों में मुंतकिल नहीं हुआ। मैं आ रहा हूं इसी सूरा की तरफ, सैयदा का नूर सुलबों में और अरहाम में मुंतकिल नहीं हुआ, अली का नूर हुआ, उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का नूर हुआ, हसन मुस्तफ़ा का नूर हुआ। तेरा मासूमों के नूर मुंतकिल होते रहे लेकिन ये नूर वो था जिसे अल्लाह ने आसमान के पर्दों में ऐसा छुपाया था कि जनाब आदम से आबादी आदम हर जगह जाना लेकिन यहां ना आना। आपको पता है वो कौन सी जगह थी? रिवायतों में ये है कि आदम को जो रोका गया था, आदम पूरी जन्नत में टहल लेना, सब तुम्हारा है घूमना, लेकिन इस जगह ना आना। कौन सी जगह थी? ये वो जगह थी जहां नूरे सैयदा को रखा गया था, जहां सैयदा इबादत किया करती थी बहैसियत नूर के। आप आदम अगर करीब नहीं गए, मना कर दिया कि अगर यहां आओगे फतकूना मिन ज़ालिमीन, तुम जालिमों से हो सकते हो, आदम को रोक दिया गया। वहां नूरे सैयदा का घेरा था, अब ये नूर वहां रहा, अल्लाह ने मुंतकिब बनाया, अब आया कैसे? मैंने जो आयत पढ़ी आपके सामने सूरह मुबारक कौसर इन्ना आतैना कल कौसर, इसकी फजीलत बयान कर दूं ताकि आप अक्सर जो है नमाजों में इसे पढ़े, विर्द में रखें। रिवायतों में यह है कि जो भी दिन में किसी नमाज में सूरह कौसर को नमाज में पढ़ता है, आप बहुत सारी सूरह पढ़ते होंगे, इन्ना अल्लाह पढ़ते होंगे, कुल अल्लाह पढ़ते होंगे, ऐजा जा रसूलुल्लाह पढ़ते होंगे, लेकिन रिवायतों में यह है कि जो सूरह कौसर को रोज़ाना किसी नमाज में मुसलसल पढ़ता रहे तो अल्लाह नहरे कौसर से ख़ास सैराब करेगा उसे। कोई नमाज में, सुबह की नमाज में पढ़ लीजिए, दोपहर में पढ़ लीजिए, रात में पढ़ लीजिए, लेकिन पढ़िए ज़रूर इन्ना आतैना कल कौसर। आवाज़ आई इन्ना आतैना, मेरे हबीब हमने तुम्हें अता किया। अब यहाँ दो बातें हैं छोटे भाइयों के लिए, हमसिन कमसिन भाइयों के लिए। अता बख्शिश, इन्ना आतैना, एक होता ऐन से अता, एक होता अलिफ ऐन से आता। जरा सा मुश्किल है लेकिन आसान करने की कोशिश करूंगा। अता, आपने सुना होगा कई लोगों के नाम भी अता होते हैं, उसका तर्जुमा यह होता है गिफ्ट, तोहफा। आता क्या होता है? उसके माना भी तोहफा ही होता है, दोनों के माना तोहफा होता है, लेकिन फर्क क्या है भाई? जब दोनों के माना एक है तो अरबी जबान आम जबान तो है नहीं। अता के माना भी तोहफा गिफ्ट, आता के माने भी गिफ्ट, लेकिन अता जो ऐन वाला है उसके माना होता है आम तोहफा। लेकिन कुरान ने लफ्ज अता इस्तेमाल नहीं किया, लफ्ज आता इस्तेमाल किया है। बताना यह है कि ए मेरे हबीब, यह सैयदा मेरी जानिब से तुम्हें खास तोहफा है जिसे मैंने ना आदम को दिया, ना मूसा को दिया, ना ईसा को दिया, ना इब्राहिम को दिया। यह खास ऐसी अता है कि जैसी तबलीग तुम्हारी थी मैंने वैसे ही अता तुम्हें दे दी। सलावत
अकबर पर मोहम्मद अच्छा ये गिफ्ट मिला कैसे कैसे मिला। तफसीर में तमाम मुफस्सिरीन ने, जो हक बजाने मुफस्सिरीन हैं, ना हक की बात में नहीं कर रहा, जो हक बजानी है, तमाम उलमाए इस्लाम ने लिखा। अब वहाँ कुछ लोगों ने लिखा कौसर से मुराद यहाँ नस्ल वो खैर कसीर है, अल्लाह ने बहुत ज़्यादा खैर दी नबी को, यहाँ मुसीबतें कसीर है, बहुत ज़्यादा मुसीबतें दी नबी पे ये। लेकिन एक गुजरे हैं फ़खरुद्दीन राज़ी, उन्होंने कहा यहाँ कौसर से मुराद सैयदा और उनकी नस्ल पाक है, सैयदा और उनकी नस्ल पाक है और कोई नहीं है। इसलिए कि इस आयत पे बाद जो आयत है वो इस बात की दलील है कि जब ये आयत नाजिल हुई नबी परेशान थे। आयत से पहले एक शख्स था जिसका नाम था आस इब्ने वाइल। सैयदा की विलादत से पहले नबी के दो बेटे मुसलसल इंतकाल फरमा चुके थे, जनाब अब्दुल्ला और जनाब कासिम, दो बेटे मुसलसल इंतकाल कर चुके थे। आस बिन वाइल कुफ्फारे कुरैश का सरदार था, जो ग्रोह था उसका, जो ग्रोह था 5-10 आदमी थे ग्रोह में। मस्जिद नबी से जैसे ही नबी निकलते बाहर बैठा रहता था वो, और कहता था देखो वो जा रहा है जिसका नाम अबतर है। अबतर के माना अरबी में होते हैं जिसकी कोई नस्ल ना हो, आसान तर्जुमा कर दूं यानी नस्ल बुरीदा। वो जा रहा है जिसका कोई बेटा नहीं है, वो जा रहा है जिसकी कोई नस्ल नहीं है। आस बिन वाइल तानाजन होता था, नबी परेशान होते थे, हबीब चेहरा आसमान की जानिब उठाते थे और कहते थे मेरे परवरदिगार ये बंदा मुझे अजियत दे रहा है, अल्लाह ने आबादी नबी परेशान के होते हो, हम तुम्हें अता करेंगे, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ले रब्बेका वनहर, मेरे लिए नमाज पढ़ो कुर्बानी दो, इन्ना शानियाका हुवल अबतर, जो तुम्हें तानाजन हो रहा है हम उसकी नस्ल खत्म कर देंगे तुम्हारी नस्ल फैला देंगे। सलावत बड़े बर मोहम्मद वाले। अपनी तारीख ने लिखा कि सबकी नस्लें खत्म हो गई, नस्ल रसूल बाकी है, और दुनिया के हर इलाके में जहां भी देखेंगे रसूल की नस्ल नजर आएगी सैयदा से। ये मैंने इसलिए कहा कि कहीं कोई एतराज ना हो कि किससे चली उम्मत, ये जरूर कह रही है कि चार और बेटियां थीं, चलिए ठीक है मान लेते हैं साहब थीं, जनाब उम्मे कुलसूम का नाम भी ले आए, जनाब ज़ैनब का भी नाम ले आए, ठीक है मान लेते हैं, लेकिन फजीलत तो सैयदा को मिलेगी। इसलिए कि नस्ल रसूल किसी से नहीं चली, चली है या रसूल की नस्ल चली है सैयदा फातिमा जहरा से, सैयदा फातिमा जहरा से। कैसे? इसलिए कि खदीजतुल कुबरा को जो बेटी हुई उसका नाम था फातिमतुल जहरा, और फातिमतुल जहरा से जो नस्ल चली आज ये पूरी कायनात में नस्ल कसीर बनकर ये सादात की नस्ल मौजूद है, जो बता रही है ये वादे इलाही है, दुश्मन नस्ल बुरीदा हो गया, रसूल की नस्ल कसीर फैल गई। सलावत बड़े बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। अच्छा दिया कहां पर ये नस्ल? कहते नबी को मेराज हुई थी, यानी बहुत बड़ी बात हुई, मेराज मिल गई नबी को। ठीक है, एक इंसान कुछ दिनों के लिए अपने पद को छोड़कर कहीं चला जाए, छुट्टी लेके मान लीजिए, मतलब ट्रांसफ़र हो जाए कहीं चला जाए, वापस फिर उसी पद पर आ जाए जिस कुर्सी पर बैठा, डीएम था, मतलब चंदौली ज़िले का डीएम था वो, कभी बनारस चला गया, आजमगढ़ चला गया, ठीक, फिर वहाँ से पलट कर आया फिर उसी गद्दी बैठ गया, तो आप कहेंगे हाँ बहुत बड़ा ओहदा मिल गया इसे, कहेंगे आप, पर जिस पद पर था उसी पद पर फिर आ गया, कौन सा कमाल हो गया। मेराज नहीं थी ये, मेराज नहीं थी, क्या था फिर? बस आज इसी को करना है मुझे, इन्ना आतैना कल कौसर, मेरे हबीब हमने तुम्हें कौसर अता किया, गिफ्ट में कौसर दिया,
कौसर हजरत फातिमा जहरा, कब दिया, कब दिया? भाई जाहिर है जब ये नूर नस्लों में मुंतकिल ना हो तो क्या अल्लाह इस नूर को जिब्रील के जरिए से भेजेगा? कतअन हो ही नहीं सकता। रिवायत में यह है कि हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि जब मेराज के लिए गए, कहते हैं कि मेराज हुई नबी को और वहां नबी को ये दिखाया गया चौथा आसमान है, ये पांचवा आसमान है, ये कुर्सी है, ये जन्नत है, ये फला है, ठीक है। तो आप इसके ऐसे समझ लें कि रसूल को मेराज ही लोगों ने कहा बहुत बड़ी फजीलत हो गई, अल्लाह ने जन्नत दिखाने के लिए बुलाया था नबी को, नहीं अजीज़ो, जन्नत दिखाने के लिए नहीं बुलाया था। और आसान कर दूं मिसाल से वाजे करने के लिए, मसलन आप सब अक्सर बनारस से आए, ठीक है, अक्सर लोग बनारस से ही आए, अब यहां रह रहे हैं। अब एक दो महीने या पांच साल तक कोई बनारस नहीं गया, मिसाल के तौर पर पांच साल नहीं गया, अब पांच साल के बाद अब वो पलटे अपने ही जगह पर, सब बेच बाज कर आया है, ठीक है, उसके पड़ोसी हैं, उसके मोहल्ले वाले हैं, उसके रिश्तेदार हैं, चचा हैं, बाबा हैं, खालू हैं, सब लोग हैं, उनका एक दोस्त भी था जो साथ में घूमता टहलता था, वो कहे कि साहब मसलन कोई नाम ले लें यहाँ पे, आइए हम आपको बनारस की गलियाँ दिखा दें, आइए दरअसल में घाट दिखा दें आपको, आइए सरैया एवं बड़ा चलिए, बहुत अच्छा है, चलिए देख लेते हैं, गौर कीजिएगा। वो कहते हैं जन्नत दिखाने के लिए बुलाया था हबीब को, मगर जन्नत दिखाने के लिए नहीं बुलाया था, बस मिसाल से वादे हो जाएगा। आपका दोस्त आपको पकड़े और कहे लाट सरैया चलिए, बड़ा अच्छा इमाम बाड़ा बना है वहाँ पे, आप कहेंगे हाँ हमको दिखा रहे हो, हम कहीं बाहर से आए हैं क्या, हम तो यहीं के रहने वाले हैं, हमें क्या दिखा रहे हो, कहा आइए हम दहा सुमेर घाट घुमा दें, मतलब दहा सुमेर घाट हम घूमे नहीं है क्या, हमें घुमाने के लिए आए हो तुम, कहा ये चौक दालमंडी घुमा दें आपको, वहां बड़े अच्छा सामान सस्ता सामान मिलता है, कहा हमें पता है यार हमें क्या घुमा रहे हो। तो जो जहां का है 10 साल बाद भी जाए जगह नहीं भूलता, जगह नहीं भूलता, अगर कोई कहे भी तो जवाब देता है हमें क्या घुमाओगे, हमें तो पता ही है यहां ये है वहां वो है, बस नबी को जन्नत दिखाने के लिए, कौसर दिखाने के लिए, हूर तस्लीम दिखाने के लिए नहीं बुलाया था, नूरे फातिमा को वदीयत करना था, लिहाजा नबी को मेराज अता की। सलावत बड़े बड़े मोहम्मद जन्नत दिखाना तो एक बहाना था, नूरे फातिमा वदीयत करना था। रिवायत में है कि अल्लाह ने कहा मेरे हबीब ये जन्नत का सेब है, दो रिवायतें एक अनार और एक सेब, नूरे फातिमा को उसी के अंदर वदीयत किया और उसी के बाद वो नूर सैयदा के पास के जरिए से हजरतुल कुबरा की तरफ मुंतकिल हुआ। अल्लाह ने जिस नूर के इंतखाब में इतनी एहतियात रखी हो, कितनी मोहब्बत करता होगा उस नूर से, कितनी मोहब्बत होगी उस नूर से, इतनी मोहब्बत थी कि जब सैयदा आती थी, तमाम उलमा इस्लाम ने लिखा है कि जब सैयदा आती थी तो हबीब किबरिया खड़े होकर इस्तकबाल करते थे, अपनी मसनद पे बैठाते थे, सारे अंबिया जिसका एहतराम करें उसे मोहम्मद कहते हैं और खुद मोहम्मद खत्म मर्तबा जिसके एहतराम के लिए उठे उसे सैयदा कहते हैं। ये अजमत थी अजीजा ने गिरामी, गुफ्तगु तवील ना हो जाए क्योंकि जौमे शहादत भी है और इसी महीने आपके विलादत की तारीख भी है। दो चार बातें और खत्म दुआ, अगली आयत जो है फसल्ले रब्बिका वन्हर, मेरे हबीब नमाज पढ़िए और कुर्बानी दीजिए। जाहिर है जब इंसान को बड़े ओहदे चाहिए होते हैं तो बड़ी कुर्बानियां देनी पड़ती हैं, बड़े ओहदे के लिए बड़ी कुर्बानियां, जितना बड़ा ओहदा चाहिए उतनी बड़ी कुर्बानी देनी पड़ेगी। कुर्बानी का मतलब यह है कि इम्तिहान देना पड़ेगा और अगर अल्लाह के नज़दीक मुकर्रम होना है, मोहतरम होना है, बाइज्जत होना है तो वहाँ इम्तिहानात ऐसे नहीं है, मुसीबत देकर आज इम्तिहान आजमाया जाएगा और जो साबित कदम रह गया वो अल्लाह की बारगाह में अजीम होगा। तो अहले बैत को ना कहे कि अहले बैत की अजमत इतनी ज़्यादा क्यों है, अहले बैत के मसाइब जितने ज़्यादा हैं अल्लाह ने अजमतें भी उसी एतबार से दी हैं,
तफसीली आज़मतें हैं, इसलिए कि उन्होंने कुर्बानियाँ पेश की हैं, पूरी की पूरी नस्ल ख़त्म हो गई। फ़ख्रुद्दीन राज़ी इसी सूरा की तशरीह और तफसीर में लिखते हैं, मुझे ताज्जुब होता है कि कायनात में जिस नस्ल को सबसे ज़्यादा कत्ल किया गया वही नस्ल पूरी कायनात में फैल गई। किस नस्ल की बात कर रहे थे? नस्ल फातिमा के बारे में गुफ्तगू कर रहे थे भाई। बगदाद में दीवार का गारा बनाया गया सादात के खून से, नस्लों को कत्ल कर दिया गया, करबला में सबको कत्ल कर दिया गया, फकत एक बचा। बस कहते मुझे ताज्जुब होता है कि कैसे ये बच गए, जिंदा कैसे हैं, दुनिया में हैं कैसे, मालूम कैसे हो? मैं कहूँगा फख्रुद्दीन राज़ी ये खुद से बाकी नहीं है, इनको बाकी रखने में मशीयत का इरादा है। अगर मशीयत चाह ले तो वह ऐसे बचाती है जैसे माही के शिकम में यूनुस को बचा लिया। जो खुदा मछली के पेट में यूनुस को बचा सकता है वह दुनिया में अपने कुदरत से नस्ल फातिमा को भी आबाद कर सकता है। इसमें ताज्जुब की कोई बात नहीं है, ये तो मशीयत इरादी इलाही है, अल्लाह की मशीयत है। और फिर आखिरी आयत, फसल रब्बिका वन्हर। दुश्मनी क्यों है? दुश्मनी किसी शायर ने बड़ा अच्छा कहा कि दुश्मनी है तुझको अली व बतूल से, फुर्सत मिले तो पूछ कभी। वो अगला मैं समझ नहीं पढ़ूंगा यहाँ पे। तो क्यों ये है? ये इसलिए नहीं है कि ये दुश्मनी है, दुश्मनी का पूरा बी सिलसिला है, एक सिलसिला दर सिलसिला ये दुश्मनी है। तब ये है तो है, क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते। लेकिन फिर यहाँ बस पैगाम देना है मुझे, क्योंकि मजलिस का एक पैगाम बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर यहाँ बैठे हैं आप 50 आदमी अगर हैं तो हर आदमी का 50 आदमी यहाँ मौजूद हैं तो सिर्फ एक घंटा नहीं हुआ, सिर्फ मेरा एक घंटा नहीं हुआ, हर आदमी का एक एक घंटा काउंट कर दिया जाएगा। 50 आदमी और 50 घंटा हो गया, तो अगर मैसेज ना मिले तो बात ख़त्म हो जाएगी। हर एक की जिम्मेदारी इस मुकाम पर बनती है अहले बैत अलैहिस्सलाम के वसीले से अपने किरदार को बुलंद करें। इसलिए कि उन्होंने कुर्बानी इसलिए नहीं दी कि हम फकत उनके गम में रोए, रोना भी ज़रूरी है, रोने से कोई इनकार नहीं है, लेकिन रोने के साथ साथ अपने किरदार को भी बुलंद करना है। छठे इमाम फरमाते हैं, जब तुम माशरे में लिख लो तो देखने वाला देख कर कहे कि क्या बेहतरीन नस्ल है, क्या बेहतरीन लोग हैं जिनकी तरबियत सादिक़े आले मोहम्मद ने की है। और फिर हदीस मौला की है, कूनू लना ज़ैनन वला तकूनू अलैना शैनन, ए मेरे शियों, ए मेरे चाहने वालों, हमारे लिए इज्जत का दरिया बनना, जिल्लत और रुसवाई का दरिया ना बनना, इसलिए कि कल ऐसा ना हो जाए समाज में चोर निकल आए। अरे शिया ये चोरी करता है, ये कैसी तालीम दी है जाफर सादिक ने? क्यों? इसलिए कि क्लास के अंदर हर किस्म के बच्चे होते हैं। आप 10-20 बच्चे पढ़ रहे हो, लोग बुरे बच्चे को देखकर उस्ताद पे उंगली पहले उठाते हैं, क्या पढ़ाया आपने, देखिए घर जाके चोरी करता है। अरे भाई ये चोरी कर रहा है तो वो देखिए ना, वो घर बच्चा जो जाके माँ बाप की खिदमत भी कर रहा है उसको भी तो देखिए। लेकिन इंसान बुराइयों पर नज़र पहले रखता है, अच्छाइयों पर निगाह बाद में जाती है, लिहाजा अब जिम्मेदारी उस्ताद की इज्जत की आ गई, तो जब बात इज्जत आइम्मा की आ जाएगी तो जिम्मेदारी बढ़ जाएगी हमारी। दुनिया चाहे जहाँ जाए, बस यहाँ गुफ्तगू में जिसमें इसलिए कहता हूँ कि दुनिया चाहे जहाँ जाए हमें मकसद नहीं है, लेकिन अहले बैत के चाहने वालों को उसी रास्ते पर रहना चाहिए जिस पर वो चाहते हैं। इसलिए कि अगर इम्तिहान में आपने एक इंसान है जो सादे पन्ने छोड़कर आया है वो फेल हो जाता है तो हो जाया करे, उसे फेल होना ही चाहिए ना कि नहीं होना चाहिए। लेकिन एक इंसान है कापी भर भर के आ रहा है, कुछ लोग हैं ना बोर्ड का एग्ज़ाम देते हैं, क्या लिखा, कहानी लिख दिया पूरी भर दिया, तुमने क्या लिखा, हमने तो पूरा वो शेर शायरी लिख दिया, अच्छा तो भरा हुआ है ना। लेकिन एग्जामिनर अगर सही होगा तो नंबर देगा, नहीं देगा, हाँ अगर एग्जामिनर को ये है कि हमें बस नंबरिंग करनी है तो दे देगा। लेकिन ये दुनियावी एग्जामिनर नहीं है, ये अल्लाह का बैठा हुआ, एक इधर बैठा है एक इधर बैठा है, तो दोनों इम्तिहान की कॉपियों को देख रहे हैं, जो सवाल है वही जवाब होना चाहिए, तब तो अहले बैत की निगाहों में सुरखुरू होंगे। ये कुर्बानियाँ आसान नहीं आता दारण मदलू में करबला। हम आम दिनों में सैयदा को पुरसा देते थे,
सैयदा को पुरसा देते थे, किसका? मामे हुसैन का, बीबी आपको आपके बेटे का पुरसा। ए मलिकतुल अरब की बेटी फातिमा, रसूल की इकलौती बेटी सैयदा, आपको हम आपके बेटे का पुरसा देते हैं, आपको आपके हुसैन का पुरसा, आपको अली अकबर का पुरसा। आज के दिन जो हम बैठे हुए हैं, आज वो इमाम भी आए हैं, ए इमाम हुसैन आपको आपके वालदे गिरामी का पुरसा, ए हसन मुश्तबा आपको आपके वालदे गिरामी का पुरसा, ए अली अकबर आपको आपकी दादी का पुरसा, ए अली मुर्तजा आपको आपकी जौजा का पुरसा। आज जो हम बैठे हुए हैं, आज से पहले जो अय्याम थे वो अय्याम हुसैन के नाम से मशहूर थे, आज जो अय्याम है वो अय्याम फातिमिया के नाम से मशहूर है। अज़दारन मज़लूमे करबला, अज़दारन फातिमतुल ज़हरा, मैं तमाम रिवायतें इस मुकाम पे छोड़ दी, एक रिवायत पेश करना चाहता हूँ। एक आलिम दीन तेहरान में एक मैगजीन में यह वाकया लिखा गया कि वह आलिम दीन बयान करते हैं कि तेहरान में मजलिस हो रही थी, सैयदा के मसाइब पढ़े, उन्होंने कहा कि सैयदा की पसलियाँ टूट गई थी, घर के आंगन में 18 बरस के सिन की जवान औरत असा का सहारा लेकर चलती थी। पूछा क्यों? कहा इसलिए कि पहलू शिकस्ता था, पसलियां टूट गई थी। अजदारन मजलूम करो बोला, आज इमाम मजलूम को भी सैयदा का पुरसा देना है। मजलूम इमाम आपको आपकी मदर गिरामी का पुरसा। आलिम दीन ने यह मसाइब पढ़े, बहुत गिरिया हुआ, बहुत गिरिया हुआ। रिवायत में उस वाक़े में लिखा गया कि सब रोते रोते चले गए, लेकिन एक शख्स था जो उसी मजमे के बीच बैठा हुआ ज़ारो कतार सरों को पीट पीट के रो रहा था। अली में दीन मिंबर से उतरे, उतर के उसके पास आए, पूछते मेरे भाई ये बताओ क्यों इतना रो रहे हो? सब्र करो, अल्लाह उन जालिमों पे बेशुमार लानत करेगा जिन्होंने सैयदा को शहीद किया, लेकिन सब्र करो, सब्र करो। कहता है मौलाना सब्र ही तो नहीं होता, मौलाना सब्र ही तो नहीं होता। कहा क्या वजह है इस कदर सरों को पीट पीट कर क्यों रो रहे हो? कहता है सुनेंगे आज़ादारों, वो शख्स क्या जवाब देता है? खुदा आपको किसी गम में न रुलाए सिवाए गम मोहम्मद वाले मोहम्मद के। वो शख्स कहता है मौलाना बर्दाश्त नहीं होता ये मसाइब सुनकर कि सैयदा का पहलू और सीने की हड्डियां टूटी थी और 95 दिन बरवाए थे 70 दिन सैयदा जिंदा रही। कहा क्या वजह है? कहा मौलाना मैं हड्डियों का डॉक्टर हूँ। सुनेंगे उसने क्या जवाब दिया है? कहता है मौलाना मैं हड्डियों का डॉक्टर हूँ, जिस्म के किसी हिस्से की हड्डी टूट जाए बहुत दर्द होता है, लेकिन जुड़ने में आसानी होती है, लेकिन अगर सीने की पसलियाँ टूट जाए, सीने की पसलियां टूट जाए तो उनका जुड़ना बहुत मुश्किल होता है और बहुत तकलीफ होती है। मुझे नहीं मालूम अली की जौजा नबी की बेटी 95 दिन तक किस तरीके से टूटी हुई पसलियों के साथ जिंदा रही। अजरक मदल्ला, ये जख्म इतना कारी था कि अली जैसा साबिर भी वक्ते गुस्ल चीख कर रोया। सलमान ने सवाल किया, मौला आप जैसा साबिर भी रो दिया? कहा सलमान क्या पूछते हो, पहलू पर जख्म ताजा है, सैयदा ने कभी शिकायत न की। हाँ दादा, जो हमें शहादत है और हमें शहादत में बस एक जुमला पढ़ूंगा, इसलिए कि ये तीसरी के दिन गुजारने के बाद शब में जनाजा उठा है, दिन में जनाजा नहीं उठा, जनाजा शब की तारीकी में उठा है वसीयत के मुताबिक। अजादारण ने मजदूम करबला, अजादारण ने फातिमा तो दरा दरा गौर कीजिए,
रसूल की बेटी को ये वसीयत क्यों करनी पड़ी कि अली मेरे जनाजे को शब की तारीकी में उठाना इसलिए जरूरत पड़ी कि कहना ये था कि देखिए अबुल हसन ऐसे ऐसे लोग मेरे जनाजे में शामिल न हो, रात की तन्हाई में जनाजा उठा। अब जो जनाजा चलने को तैयार हुआ, हमारे यहाँ भी तरीका है, लवाहिकीन को बुलाया जाता है, तुम सब आखिरी दीदार कर लो। अली ने भी बच्चों को बुलाया, उम्मे कुलसूम माँ का आखिरी दीदार कर लो, ए हसन तुम माँ का आखिरी दीदार कर लो, ए हुसैन तुम माँ का आखिरी दीदार कर लो, बस खत्म दुआ आखिरी मसायब के टुकड़े हैं, आप सैयदा का पुरसा अली को पेश कर दे, माँ हुसैन को पेश करें। मौला हम हक के मातम अदा ना कर सके, जितना भी किया कबूल कीजिएगा, एक बार हुसैन पाए थी खड़े हैं। अदादार ने मजलूमे करबला जिनका मातम हमेशा करते हैं वो भी गमगुसार हैं आज के दिन, हुसैन फातिमा का बेटा पांती खड़ा होकर कह रहा है, बाबा जब तक माँ न बुलाएगी मैं न जाऊंगा। लो अदादारा ने मजलूमे करबला फातिमा जहरा के अदादारो बंदे का पान टूटे, आवाज आया मेरे हुसैन मेरी आगोश में आ जा। हुसैन आगोश सैयदा से लिपटे हैं, उधर से जिब्रील आज़िल होकर कहते हैं अबुल हसन हुसैन को माँ से अलग कर लो। मलाए अहला में कोहराम बपा वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वसयालमु लजीना ज़लमु अय्यम क़ल्बिन यनक़लिबून। आने वाले अज़ा और अहले अज़ा की हिफाज़त फरमा। मेरे अल्लाह हम सबको उस वक्त दुनिया से ना उठाना जब तक कि तू और तेरे अहले बैत की ज़ात हमसे राज़ी ना हो जाए। परवरदिगार हम सबको अहले बैत के लिए इज़्ज़त का ज़रिया बनाना, ज़िल्लत और रुसवाई का ज़रिया करार ना देना। परवरदिगार हम सब के अंदर भाईचारगी और मोहब्बत अता फरमा। मेरे अल्लाह हाज़रीन की जुमला नेक शरई हाजात कबूल फरमा। बेरोज़गार मोमिनीन को बरसर रोज़गार बना, बरसर रोज़गार मोमिनीन की रोज़ी बरकत अता फरमा। परवरदिगार बे औलाद मोमिनीन को औलाद सालेहा अता फरमा, और जिनको औलादें अता की और अदिगार उन्हें सेहत और सलामती अता फरमा। आम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा और हम सब का शुमार उनके नासिर व मददगार ने फरमा। इलाही आमीन बहक़ मोहम्मद व आलिही ताहिरीन मातम फ़ातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम।